नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार आज बात करूंगा जो कि सीआरपीएफ में एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल की जो वैकेंसी आई हैं उसमें एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कंप्यूटर टाइपिंग, जो कि आपकी रिटन एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद उसके बाद आपका फिजिकल होगा, उसके बाद आपकी कंप्यूटर टाइपिंग होगी। तो कंप्यूटर टाइपिंग आपको कैसे पास करनी है इस वीडियो में आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने खुद जो सन 2016 में वैकेंसी आई थी उसमें मैं कंप्यूटर टाइपिंग दे चुका हूँ। तो देखिए, ये मेरा रिटन एग्ज़ाम है जो कि मैंने 23 अक्टूबर को दिया था सन 2016 में, और कंप्यूटर टाइपिंग 21/1/2017। तो मैं जितनी बार अब तक मैं 3 कंप्यूटर टाइपिंग का दे चुका हूँ, उसमें सबसे हार्ड लगी है मुझे सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल की। तो आज मैं बात करूँगा कि आपको कंप्यूटर टाइपिंग कैसे पास करनी है। ज़्यादातर बच्चे 100 में से 1 या 2 बच्चा कंप्यूटर टाइपिंग पास कर पाता है। 50 के एक बार में 50 बच्चे बैठते हैं, एक बार में कोई भी पास नहीं कर पाता उस कंप्यूटर टाइपिंग को। मैं जो जानकारी दे रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, यूँ समझ लो, क्योंकि मैंने खुद टाइपिंग में बाहर हुआ हूँ। जब मेरे पास मोबाइल नहीं था तो मैं इतनी जानकारी नहीं हो पाई थी, इसलिए मैं बाहर हो गया। अब तो सोशल मीडिया पर इतनी जानकारी आ चुकी हैं कि आप सोशल मीडिया पर से जानकारी लेकर आप टेस्ट क्वालिफाई कर जाओगे। तो बात करें कंप्यूटर टाइपिंग की, तो मेरी कंप्यूटर टाइपिंग हुई थी 21 जनवरी सन 2017 को, जो कि अब के जो रिटन एग्ज़ाम है, पहले फिजिकल हुआ था उसके बाद रिटन एग्ज़ाम हुआ था, जो कि 200 क्वेश्चन का था रिटन एग्ज़ाम, अब के 100 क्वेश्चन का है। तो रिटन एग्ज़ाम की कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी, कट ऑफ जाएगी कंप्यूटर टाइपिंग के बाद। आपके 20% बच्चे उठा लिए जाएंगे कंप्यूटर टाइपिंग और फिजिकल के लिए। जितनी बार बंदे ने फॉर्म भरा है, मान लेते हैं 10 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, तो उसमें से 2 लाख बच्चों को फिजिकल के लिए और कंप्यूटर टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा। और 2 लाख में से मुश्किल से आपके 2-3 हज़ार बच्चे ही कंप्यूटर टाइपिंग पास कर पाएंगे। समझ गए ना। तो कंप्यूटर टाइपिंग में क्या होता है कि सुबह सुबह आपकी वहाँ पर रिपोर्टिंग टाइम देखिए 7 बजे का था, जब मैंने इंग्लिश की टाइपिंग दी थी। जब मैं घर पे लिखा रहा था टाइपिंग 40 वर्ड पर मिनट, और मैंने सॉफ्टवेयर पे भी किया था और पेज से भी किया था। पर मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी कि मैंने कभी, पहली बार मेरी कंप्यूटर टाइपिंग थी, उसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं था। जो आप बैक करते हो वो अलाउ नहीं था। जो आपने लिख दिया वो लिख दिया, अगर गलत है तो गलत हो गया, आप सही नहीं कर सकते। अगर सही करोगे तो आगे की ओर और बढ़ जाएगा और वो गलत हो जाएगा। तो बैक स्पेस से आप तैयारी ना करें। जो एक्यूरेसी बना के, जब मैंने 350 वर्ड टाइप किए थे, पर मैं बाहर हुआ था एक्यूरेसी में। समझ गए ना। तो वहाँ पर 50 बच्चों का बैच, कंप्यूटर टाइपिंग के लिए 50 सिस्टम होते हैं, उस पर 50 बच्चे बैठाए जाते हैं, और 5 मिनट के लिए आपको वहाँ पर प्रैक्टिस के लिए दिए जाते हैं। 5 मिनट प्रैक्टिस, और 350 एक पेज दे दिया जाता है, 2 पेज, उस पर 350 वर्ड होते हैं हर एक पेज पर। तो आपको 2 पेज दे दिए जाएंगे, आपको टाइप करना है 10 मिनट। 10 मिनट में आपको 350 वर्ड टाइप करने हैं एक्यूरेसी बनाकर। उन्हें ये मतलब नहीं है कि आप 45 पर मिनट लगा रहे हो या 50 पर मिनट लगा रहे हो, आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए। आप 50 पर मिनट लगा रहे हो, तुमने 350 वर्ड टाइप कर दिए हैं, अगर गलती से आपके एक्यूरेसी 94 भी हो गई तो आप बाहर हो। उन्हें 5% एक्यूरेसी चाहिए। लगा लो अगर 40 वर्ड पर मिनट आप टाइपिंग कर रहे हो, 40 वर्ड पर मिनट, तो 40 की 5% कितने हो, आपको को 25, 4 पंजे 20, मतलब 20 वर्ड
उसमें अगर गलत हैं तो आप कोई दिक्कत नहीं, अगर 20 से 21 भी हो गया तो आप बाहर हो। तो आप एक्यूरेसी बना के चलें और बैक स्पेस की तैयारी ना करें। और वहाँ पर एक पेज दे दिया जाता है, उस पर से टाइप करना पड़ता है। कोई सॉफ्टवेयर पे जैसे हम टाइपिंग मास्टर पे करते हैं तो ऐसे टाइप नहीं करवाते हैं। CRPF में एक पेज दे दिया जाता है, वो लिखना पड़ता है, उस सॉफ्टवेयर में टाइप करना पड़ता है। समझ गए ना? तो आप रिटन के साथ साथ आप रिटन कर रहे हो, तैयारी 8-10 घंटे रिटन की तैयारी कर रहे हो, आप मुश्किल से आधा घंटा अभी से कंप्यूटर टाइपिंग के लिए दें। और आप अगर नॉर्मल अभी तक आपने कभी भी तैयारी कंप्यूटर टाइपिंग की नहीं की है तो आपके घर मोबाइल है, हर एक बच्चे के पास मोबाइल है, एक कीबोर्ड लिया है और जो कीबोर्ड वाला सॉकेट है एक आता है, आप वहाँ से लेकर 30-40 रुपये का आएगा, मोबाइल से कनेक्ट कर कर आप टाइपिंग आराम से कर सकते हो। जब मेरे पास ना मोबाइल था ना सिस्टम था, इसलिए मैं बाहर जाता था टाइपिंग करने के लिए। अब तो आपके पास हर एक के पास मोबाइल है, आप घर बैठे टाइपिंग कर सकते हो। आधा घंटा कुछ ज़्यादा नहीं, आधे घंटे में आपकी टाइपिंग हो जाएगी बढ़िया तरह से। जब आपका रिटन एग्ज़ाम क्लियर हो जाए तो आप फुल टाइम उसे टाइपिंग को करना, और जो मैंने बताया इस प्रकार से ही आपको टाइपिंग करनी है। समझ गए ना? जो मैंने बताया इस प्रकार से ही आपको टाइपिंग करनी है। और टाइपिंग जीरो से करें। टाइपिंग मास्टर कई सॉफ्टवेयर हैं जो जीरो से आपकी उंगलियां किस प्रकार चलानी है, आपको इस प्रकार से चलानी है, सॉफ्टवेयर बताता है, उस प्रकार से आपको टाइपिंग करनी है। अपने हिसाब से नहीं करनी है। जो सॉफ्टवेयर बता रहा है कि आपको बीच वाली उंगली से कौन सी दबानी है, स्पेस किससे देना है, ये सब बताता है सॉफ्टवेयर, उससे तैयारी करनी है। अपने मोबाइल में कीबोर्ड कनेक्ट कर कर आप कर सकते हो। और रिटन की बात है तो रिटन आप ज़्यादा हाई लेवल का ना और ज़्यादा नॉर्मल भी आता, बीच का पेपर आएगा आपका, आराम से क्लियर कर जाओगे। अगर आपके 75 से 80 क्वेश्चन आपके सही हैं, 80, तो आप नो समझो टॉप कर जाओगे 80 नंबर पर भी, क्योंकि CRPF की टाइपिंग बहुत हार्ड है। और अगर प्रैक्टिस करोगे तो हार्ड कुछ भी नहीं है, आप आराम से क्लियर कर जाओगे टाइपिंग। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।